ये दुनिया का सबसे कीमती हीरा नहीं, बल्कि सबसे खतरनाक श्राप है। और आज मैं आपको बताऊंगा इसका वो रहस्य जो ब्रिटिश सरकार भी छुपाती है। 1850 जिस जहाज से कोहिनूर लंदन ले जाया जा रहा था, उसमें 13 लोगों की रहस्यमय मौत हो गई। कप्तान की डायरी में लिखा था, हीरा रात में खुद ही जगमगाता है। 2022 की एक रात लंदन टावर के कैमरों ने कैद किया कि कोहिनूर का केस खुद ब खुद खुल गया। गार्ड्स ने जब चेक किया तो केस तो